इस स्विमिंग पूल में छुपी है एक स्पेशल मछली, चांदी वाली। जो भी अपने हथियार से उसे पकड़ लेगा उसे मिलेगा सरप्राइज गिफ्ट। तो सब तैयार हो जाओ और अपने अपने हथियार उठा लो। लेकिन अगर दूसरी मछली हाथ लगी तो जितनी मछली होगी उतने डॉलर मिलेंगे। मैं सबसे पहले निकलती हूँ उस मछली को। देखते रहना। अरे ओ मछली रानी, आजा आजा। ओह नो, चांदी वाली मछली तो आई ही नहीं, बस ये रेड मछलियाँ आई। गिनती हूँ, 1 2 3 4, यानी 4 मछलियाँ। ये लो $400। अब अगली है श्रुति, आओ। देखना सब, मैं तो चांदी वाली मछली यूं ही चुटकियों में पकड़ लूंगी। किधर हो चांदी वाली मछली, जल्दी आ जाओ मेरे जाल में। अरे नहीं आई। जितनी रेड मछली आई है गिन लो। 1 2 3 21 22 23 24 25 मछलियाँ। वाह, ये लो $2500 और साथ में तुम्हारे लिए एक खास गिफ्ट भी। अब रितिका की बारी। अब देखना मेरे जादुई कांच की बोतल का कमाल। इसमें तो चांदी वाली मछली पक्का फंसेगी। ओह नो, धोखा हो गया। बस ये रेड मछलियाँ ही निकली। गिनती करो, 1 2 3 4 5, कुल 5 मछलियाँ। ये लो $500। अब आओ सलोनी। मैंने तो इस छन्नी में बड़े बड़े चीजें छानी हैं। तो चांदी वाली मछली क्या चीज है? देखो, अभी सबको छान कर दिखाती हूँ। देखा, मैंने चांदी वाली